हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टडी क्लब क्वेश्चन विद कॉन्सेप्ट। जहां आज हम देखेंगे हार्ट से रिलेटेड यानी कि दिल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को। तो हमारा क्वेश्चन जो है, एक ग्राफिक रिकॉर्ड ऑफ हार्ट साउंड इज़ नोन एज डैश। तो साउंड का जो रिकॉर्ड करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? फोनोकार्डियोग्राम। ठीक है, तो अब हम हार्ट से रिलेटेड कुछ टॉपिक हम देख लेते हैं जो कि हमारा आता है। तो पहला है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम का जो डिस्कवर है इंथो वॉन ने किया था। और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम को हम हार्ट बीट को चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम जो होता है वो एक ग्राफ होता है इसका सिंबल इस तरह से आपको यहाँ पे दिखाया गया है। ठीक है, तो ये जो हमारे यहाँ पे ये इसका सिंबल जो होता है उसमें ना आप देखते होंगे कि जब भी कोई मरीज ये हॉस्पिटल में रहता है तो वहाँ पे मॉनिटर पे शो करता रहता है PQRST ये सिंबल में। तो ये PQRST ये चलते रहता है। अगर ये टी पे आके यहाँ पे रुक जाता है और उसके बाद ये सीधा मतलब सीधी लाइन हो जाती है, इसका मतलब कि वो इंसान डेड हो गया है। ठीक है, दूसरा टॉपिक है, ये इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम से मिलता जुलता है, आप कंफ्यूज ना कर जाओ इसलिए मैंने इसको लिया है। तो इलेक्ट्रोइन्फेलोग्राम इसको हम ब्रेन को चेक करने के लिए यूज़ करते हैं। और हार्ट का जो साउंड होता है वो लव डव इस तरह करके मतलब आपको सुनाई देते रहता है। और लिसन और इसको सुनने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट को यूज़ करते हैं उसको हम स्टेथोस्कोप कहते हैं। अगर हार्ट बीट तेज होता है तो उसको हम टेकीकार्डियो कहते हैं। अगर हार्ट बीट स्लो है उसको हम ब्रेडीकार्डियम कहते हैं। और हार्ट का जो हमारा सिंपल शेप होता है वो कॉनिकल होता है। ठीक है, और हार्ट का वेट जो होता है ना, मेल और फीमेल दोनों में अलग अलग होता है। तो मेल में 300 ग्राम का होता है और फीमेल में 250 ग्राम का होता है। उम्मीद हो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू।